إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في مقام آخر يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير وقال في مقام آخر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما معزز سامعین اسلامی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں پردہ نشین نرم دل اسلامی ماں اور بہنوں تمام قسم کی تعریفات حمد و ستائش عظمتوں کی بریائی تحمید و تقدیس تعریف و توصیف اس خالق کائنات مالک ارض و سما اور مدبر انس و جان کے لیے ہے جو ہم تمام انسانوں کا اور کائنات کی ذرہ ذرہ چیزوں کا مالک مربی اور پالنہار ہے بے شبہ درود و سلام ہو اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ پر جس کا نام نامی اسم گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جنہوں نے دنیا کے اندر آ کر حق کو باطل سے نور کو تاریکی سے اور ہدایت کو گمراہی سے چھانٹ کر نمایاں اور وعدے کر دیا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز سامعین موضوع ہے اولاد کو بگڑنے سے کیسے بچائیں گزشتہ جمعہ میں میں نے اس موضوع کا کچھ حصہ آپ کے سامنے رکھا تھا اور یہ بتایا تھا کہ اولاد اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے دوسری طرف اولاد اللہ کی طرف سے بہت بڑی آزمائش اور بہت بڑا امتحان بھی ہے اولاد اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے اولاد دینے والا اللہ رب العالمین ہے اور اسی طریقے سے اگر ماں باپ نیک ہوں تو اس کا اثر اس کا فائدہ اولاد پر بھی ہوتا ہے اور اگر ماں باپ اپنے بچوں کو نیک دیکھنا چاہتے ہیں تو پہلے خود اپنے آپ کو نیک بنانا ہوگا دین پر چلانا ہوگا اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونا ہوگا تب جا کر کے آپ کی اولاد نیک اور دیندار بنے گی اسلامی بھائیوں
तरबियत के बहुत सारे मराहिल हैं। देखिए, एक चीज़ हमेशा याद रखिए कि हम सब चाहते हैं कि हमारी औलाद नेक बने, लेकिन एक सवाल ये पैदा ये होता है कि औलाद फिर बिगड़ती क्यों है। जब हम सब ये चाहते हैं कि हमारी औलाद नेक बने और कुछ ही हफ्तों के बाद या कुछ ही अय्याम के बाद हमारे सामने एक वो सुन्नत अदा होने वाली है जिसको हम और आप सुन्नत इब्राहिम से जानते हैं, उसके अंदर भी अगर देखा जाए तो बाप का किरदार बड़ा अहम था। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बचपन से लेकर जवानी से लेकर यानी आखिरी उम्र तक इस्माईल अलैहिस्सलाम की जिस तरह तरबियत की है, आप ज़रा गौर करेंगे कि जब हम और आप ये सोचते हैं कि हमारी औलाद नेक बने, दीनदार बने, तो बच्चे फिर बिगड़ते क्यों हैं, बच्चे हमारे ख़राब क्यों होते हैं। आइए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मैं आज के जुमा में कुछ अहम पॉइंट आपके सामने रखूँगा और फिर आखिर में ये बताऊँगा वाक़ियात की रोशनी में कि बच्चों को उनके माँ बाप ने या ऐसी माँ और ऐसे बाप दुनिया के अंदर गुजरे हैं, ताबईन में हो या सहाबे किराम में हो, जिन्होंने अपने बच्चों की तरबियत इस अंदाज में की है कि तारीख गवाह है और वो किताबों के औराक गवाह हैं कि रहती दुनिया तक उन बच्चों का नाम आज भी लिया जाता है और लिया जाएगा। मेरे भाइयों, आखिर वजह क्या थी, आइए हम देखते हैं कि जब हम तरबियत शुरू करेंगे, हमारे यहाँ बच्चा पैदा हुआ, अब हमने अपने बच्चे की पैदाइश पर अब हमें करना क्या है, किन किन मराहिल से गुजरना है। जब हमारे यहाँ बच्चा पैदा हो, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, जब हमारे यहाँ बच्चा पैदा हो गया तो सबसे पहले हमें काम क्या करना है, बच्चे की तहनीक करवानी है। अब ये तहनीक आपने बहुत कम सुना होगा या यहाँ पर ये चीज़ पाई जाती है कि नहीं पाई जाती है, ये भी सुन्नत है। तहनीक का मतलब ये है कि जब बच्चा पैदा हो तो कोई मीठी चीज़ किसी नेक इंसान के पास जाइए जिसको आप नेक समझते हो, दीनदार हो, मुत्तकी परहेजगार हो, कुरान और सुन्नत पर अमल करने वाला हो, आप उसके पास जाइए बच्चे को लेकर के, और कुछ मीठी चीज़ चाहे खजूर हो या कोई भी चीज़ शहद हो उसके पास ले जाइए और वो अपने ज़ुबान में या अपने दांतों के नीचे चबाएगा और उसको चबा करके बच्चे के मुंह में डाल देगा, बच्चा उसको चाटेगा और उस बच्चे के लिए वो नेक इंसान दुआ करेगा, खैर व बरकत की दुआ देगा। ये इसको कहते हैं तहनीक। इसको क्या कहते हैं, तहनीक कहते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास मैं अबू तलहा के बच्चे को लेकर आया और मेरे पास कुछ मीठी चीज़ें या खजूर थी, मैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास लाया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने पूछा, या अनस अम आहू शयून, ऐ अनस क्या तुम्हारे पास कोई चीज़ है, कोई साथ में कोई चीज़ लाए हो। तो अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह के नबी मैं खजूर लेकर आया हूँ। अल्लाह के नबी ने उस खजूर को लिया, मुंह में डाला और मुंह में डालने के बाद उसको कतर करके, उसको चबा करके, अपना लुआब निकाल करके उस बच्चे के मुंह में डाला और उस बच्चे का नाम अब्दुल्ला रखा, खैर व बरकत की दुआ दी। मेरे भाइयों, मालूम क्या हुआ, जब बच्चा पैदा हो, कोई नेक इंसान है, दीनदार इंसान है, आप उसके पास लेकर जाइए और वो तहनीक या कोई मीठी चीज़ वो चबा करके बच्चे के मुंह में डालेगा और खैर व बरकत की दुआ देगा। ये भी एक सुन्नत तरीक़ा है। इसी तरीके से हमारा बच्चा पैदा हुआ, आजकल हम लोग क्या देखते हैं समाज और माशरे में, मेरे भाइयों ये बड़ी अहम चीज़ें बता रहा हूँ, अगर इस तरीके से आपने बच्चों की तरबियत की तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप जो है जब बुढ़ापे की उम्र को पहुंचेंगे तो वो बच्चा आपको बादशाह बनाकर रखेगा, आपको बादशाह बनाकर रखेगा और बादशाह जैसा आपके साथ ट्रीटमेंट करेगा, आपके साथ सुलूक करेगा। कब, जब आप तरबियत अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के उसूल के मुताबिक, आपके तरीके के मुताबिक करेंगे तो आपका बच्चा नेक बनेगा। तो मेरे भाइयों, जब बच्चा पैदा हुआ तो आजकल हमारे समाज में क्या होता है, बच्चा पैदा होने के बाद
बाद बच्चों को नजर बद से बचाने के लिए, बच्चे को बुरी आफात से आसेब से बचाने के लिए कोई आदमी या कोई हमारी माँ बहन बच्चे के हाथ में कोई कड़ा पहना देते हैं या काला धागा पहना देते हैं या पैर में काला धागा पहना देते हैं, और जब मालिश करते हैं तो मालिश करने के बाद जब काजल पहनाते हैं तो यहाँ पर कोई काला निशान, काला धब्बा या काजल का वो काला निशान लगा देते हैं। जब उनसे सवाल किया जाता है कि भाई आप ये क्यों लगाते हैं, तो नहीं जनाब, हमारे बच्चों को नज़र नहीं लगेगी, हमारे बच्चों को आसेब नहीं लगेगा। मेरे भाइयों, ये सब बातें, ये सब चीज़ें बिल्कुल जो है बेकार चीज़ें हैं, रस्म व रिवाज वाली चीज़ें हैं और ये सब बिदात वाली चीज़ें हैं। इससे आपके बच्चे पर कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। और याद रखिए, हमें जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जो तरीक़ा बताया वो तरीक़ा क्या है, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मारावी हदीस हैं, वो बयान फरमाते हैं, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याउज़ुल हसन वल हुसैन, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम हजरत हसन और हुसैन जो आपके नवासे हैं, नवासे रसूल को तावुज़ कर रहे हैं, आप उन पर दम कर रहे हैं और दम करते करते कह रहे हैं कि देखो ये जो दुआ पढ़कर तुम्हारे ऊपर दम कर रहा हूँ, ये हमारे बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बच्चे इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम के ऊपर यही दुआ पढ़कर दम किया करते थे। वो दम, वो दुआ कौन सी है? वो दुआ है औऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामा मिन कुल्लि शैतानिन वहम्मा व मिन कुल्लि आइनिन लाम्मा, सही बुखारी हदीस नंबर 3371। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ये दुआ पढ़कर नवासे पर दम कर रहे हैं। क्यों दम कर रहे हैं? ताकि मेरे नवासे पर नजर ना लगे, मेरे नवासे पर आसेब का असर ना हो, किसी चीज का असर ना हो। ये दुआ पढ़कर जब हमारे नबी नवासों पर दम कर रहे हैं तो आज हम और आप इन दुआओं का एहतमाम क्यों नहीं करते हैं? आज हमारे बच्चा, मेरे भाइयों याद रखिए, बच्चों पर नजर बहुत जल्दी लगती है, बच्चे नजर बद के शिकार बहुत जल्दी होते हैं। और बहुत सारे माँ बाप की शिकायत होती है कि जनाब मेरा बच्चा अच्छा था, बहुत ज्यादा रो रहा है, माँ का दूध नहीं पी रहा है, छिटक रहा है, माँ के गोद में नहीं बैठता है। उसकी सबसे बड़ी वजह है कि आपने अपने बच्चों पर दम नहीं किया है, आपने बच्चों पर दुआ पढ़ करके वो दम नहीं किया है, जिस दम की ना होने की बुनियाद पर आपके बच्चे पर शैतान का असर जल्दी होता है, नजर बद का असर जल्दी होता है। और याद रखिए मेरे भाइयों, हम और आप नजर बद को ना बहुत हल्के में लेते हैं, बहुत मामूली लेते हैं। और एक बात और बता दूं आपको, माँ बाप की नज़र भी लग सकती है, ये ना सोचे कि बाहर वाले की नज़र सिर्फ लग सकती है, माँ बाप की नज़र भी लग सकती है, भाई बहन की नज़र भी लग सकती है। इसीलिए जब आपको अपना बच्चा अच्छा लगे तो कहिए माशाल्लाह मेरा बच्चा कितना प्यारा हंस रहा है, माशाल्लाह मेरा बच्चा आज कितना प्यारा दिख रहा है। लेकिन आजकल माशाल्लाह बोलने वाले लोग हैं कहाँ? आज तो लोग बोलते हैं मेरा बेटा तो ब्यूटीफुल लगता है, मेरा बेटा तो आज बहुत हैंडसम लग रहा है। मेरे भाइयों याद रखिए, आपकी नजर भी आपके बच्चों पर असर अंदाज हो सकती है। और नजर बद इतनी बुरी चीज है कि इंसान को मौत के घाट उतार सकती है, मौत का लुकमा बना सकती है, इतनी बुरी चीज नजर बद है। तो नजर बद को हल्के में ना लिया कीजिए, और जब बच्चे पैदा हो तो वो दुआ पढ़िए जो दुआ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपने नवासों पर पढ़कर दम किया था, औऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामा मिन कुल्लि शैतानिन वहम्मा व मिन कुल्लि आइनिन लाम्मा। अब बच्चा जब धीरे धीरे सातवें दिन पर पहुंचा, सातवें दिन पर पहुंचा, तो सातवें दिन हमें कुछ काम करना है। वो काम क्या करना है, पहले एक हदीस आप सुन लीजिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि काम क्या करना है। समूरा बिन जुंदुब रजी अल्लाह तआला अन्हु रावी हदीस हैं, वो बयान फरमाते हैं, अल गुलाम मुर्तहनुन बि हकीकतिही व युदबहु अन्हु यौम अस्साबे व युसम्मा व युहलकु रासहु, रवाहु तिर्मिजी, हदीस नंबर 1522। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते,
فرماتے ہیں سمورہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں, وہ بیان فرماتے ہیں کہ جب بچہ ساتویں دن پہنچ جائے تو ساتویں دن سب سے پہلے کام کیا کرنا ہے, الغلام مرتہن بحقیقتہ, بچے کا بچہ اپنے عقیقے کے عوض گروی رکھا رہتا ہے. جب آپ کوئی سامان گروی رکھتے ہیں تو جب تک وہ سامان آپ کا واپس نہیں لوٹے گا, جب تک آپ وہ جو ہے پیسہ آپ اس کو نہ لوٹا دیں, تو آپ جب تک بچے کے عقیقہ نہیں کریں گے آپ کا بچہ گروی رکھا ہوا ہے. اب آپ کو کیا کرنا ہے, لڑکا پیدا ہوا تو دو جانور ذبح کرنا ہے, دو دمبا ذبح کرنا ہے. یاد رکھیے ایک بات یہاں پر بھی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں اونٹ تھا, اونٹنی بھی تھی, گائے بھی تھی بیل بھی تھا, لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان بڑے جانوروں کو چھوڑ کر کے آپ نے جو ذبح کیا ہے وہ دمبا ذبح کیا ہے, آپ نے چھوٹا جانور ذبح کیا ہے. لہذا افضل صورت یہی ہے کہ انسان کے پاس اگر بچہ پیدا ہو, لڑکا پیدا ہوا تو دو جانور ذبح کرنا ہے, اور لڑکی اگر پیدا ہوئی تو ایک جانور ذبح کرنا ہے. اور ایک بات یہاں پر یہ بھی بتا دوں, بہت سارے ہمارے بھائی کیا کرتے ہیں, جب وہ جو ہے کیا نام ہے قربانی کرتے ہیں, اسی حصے کے اندر جس طریقے سے بڑے جانور میں سات حصہ سات نام کی قربانی کر سکتے ہیں, ویسے ہمارے بھائی یہ بھی سوچتے ہیں کہ چلو سات بچوں کا اسی میں نپٹا لیں گے, اسی حصے میں کام تمام ہو جائے گا. یاد رکھیے وہ عقیقہ شمار نہیں ہوگا, وہ عقیقہ آپ کا درست نہیں ہوگا. آپ کو عقیقہ کرنا ہے اپنے بچے کے طرف سے دو جانور, لڑکا ہے تو دو جانور ذبح کرنا ہے اور لڑکی ہے تو ایک جانور ذبح کرنی ہوگی. اور کیوں ذبح کرنی ہوگی, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب یہودیوں کے ہاں لڑکا پیدا ہوتا تو وہ ایک جانور ذبح کرتے, اور جب لڑکی پیدا ہوتی تو وہ جانور ذبح نہیں کرتے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہودیوں کی مخالفت کرو اور جب تمہارے یہاں لڑکا پیدا ہو تو دو جانور ذبح کرو اور لڑکی پیدا ہو تو ایک جانور ذبح کرو. تو میرے بھائیوں معلوم کیا ہوا, ساتویں دن ہمیں کیا کرنا ہے, عقیقہ کرنا ہے بچے کی طرف سے. اگر ٹھیک ہے طاقت نہیں ہے پیسہ نہیں ہے تو آپ جو ہے اس کے بعد کبھی بھی کر سکتے ہیں آپ, لیکن ساتویں دن کرنا یہ سنت ہے اور سنت کو زندہ کرنے کے جو ہے کا ثواب آپ کو ملے گا. لہذا میرے بھائیوں بہتر یہی ہے کہ انسان ساتویں دن عقیقہ کر لے, اگر نہیں کر سکتا ہے تو جب اس کو موقع ملے اور جب اس کی طاقت ہو وہ کر سکتا ہے. اسی طریقے سے ساتویں دن ایک کام اور کرنا ہے, وہ کام کیا ہے, بچے کا اچھے سے اچھا نام بھی رکھنا ہے, بچے کا اچھے سے اچھا نام بھی رکھنا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے ساتھیوں بچے کا اچھا نام رکھو, اس لیے کہ قیامت کے دن اب بچوں کو اس کے نام اس کے باپ کے نام کے ساتھ پکارا جائے گا. لہذا بچوں کا اچھا نام رکھو. اچھا نام کیا ہوتا ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ بھی بیان فرما دیا, احب اسماؤکم الی اللہ عبد اللہ و عبد الرحمن, اللہ کو جو سب سے پیارا نام لگتا ہے وہ عبداللہ اور عبد الرحمن ہے, وہ عبداللہ عبد الرحمن ہے. اس کے علاوہ انبیاء کے نام بھی بہت ہیں, اس کے علاوہ صحابیات کے نام بھی بہت ہیں, اس کے علاوہ صحابیات کے نام بھی بہت ہیں, اماموں کے نام ہیں, تابعین کے نام ہیں. ان ناموں کے اندر سے بھی کوئی نام نکال کر کے آپ رکھ سکتے ہو. اور یاد رکھیں میرے بھائیوں, آپ جب بچے کا نام رکھیں تو بچے کے نام کا معنی بھی اچھا ہونا چاہیے, کیونکہ بچے کا اگر اچھا نام ہوگا تو اچھے نام کی وجہ سے بچوں پر اثر پڑتا ہے. اگر غلط نام ہوگا, خراب نام ہوگا, معنی خراب ہوگا تو اس کا بھی اثر برا اثر بچوں کے اوپر پڑ سکتا ہے. میرے بھائیوں یاد رکھیے ایک بات یہاں پر یہ بھی کہہ دوں, اگر ماں باپ نے بچے کا نام جو ہے یا آپ کا نام ایسا رکھا تھا جو نہیں رکھنا چاہیے تھا, لیکن آپ بڑے ہوئے, آپ کو دین سے دلچسپی ہوئی, آپ کو لگا کہ یہ نام اچھا نہیں ہے, تو آپ بدل بھی سکتے
करते हो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से ये बात भी साबित है। एक सहाबिया का नाम जो माने के लिहाज से ख़राब था, आपने उसका नाम बदल करके, उसका नाम आसिया था, आसिया का मतलब नाफरमानी करने वाली, आपने उसका नाम बदल करके दूसरा नाम रखा है। मालूम क्या हुआ, नाम बदला भी जा सकता है, नाम बदलने में कोई हर्ज की बात नहीं है, लेकिन अफसोस इस बात पर होता है कि आजकल के माँ बाप, आजकल के वालदेन जो है ऐसा अनोखा नाम जो है चॉइस करते हैं और फोन करते हैं बाकायदा और किताबें मांगते हैं कि आप किताबें भेजिए और एक दो नहीं बल्कि दसियों बीसों नाम आप पेश कीजिए, हम उसमें से नाम चॉइस करेंगे। ऐसा नाम होना चाहिए जो हमारे घर में ना हो, ऐसा नाम हो जो खानदान में ना हो, ऐसा नाम हो जो गांव में ना हो, ऐसा नाम हो जो मोहल्ले में ना हो। मेरे भाइयों याद रखिए इस बात को कि नाम आप रखिए, ऐसा नाम रखिए जो नाम आपके बच्चे के लिए बेहतर हो और उस नाम का असर आपके बच्चों के ऊपर पड़े। मेरे भाइयों इसीलिए आजकल के माँ बाप तो ऐसा ऐसा नाम चॉइस करते हैं और तलाश करते हैं कि एक ऐसा ऐसा जो है मामला सामने आया, किसी साहब ने पूछा कि जनाब ऐसा नाम पेश कीजिए, ऐसा नाम बताइए जो किसी ने ना रखा हो लेकिन कुरान के अंदर मौजूद हो, किसी ने रखा भी ना हो कुरान के अंदर मौजूद हो। तो बताने वाले ने, जवाब देने वाले ने कहा कि सुनो, दुनिया के अंदर किसी ने वो नाम ना रखा है लेकिन कुरान के अंदर वो नाम मौजूद है, वो नाम इबलीस है, उस नाम को अपने बेटे का नाम रख लो, ये नाम कुरान के अंदर मौजूद है। मेरे भाइयों ऐसे ऐसे लोग हमारे बीच में मौजूद है जो ऐसे नामों को तलाश करते हैं जो नाम का माना कुछ नहीं होता है और जिस नाम का असर भी हमारे बच्चों के ऊपर बहुत बुरा पड़ता है। तो मालूम क्या हुआ, सातवें दिन बच्चों का नाम भी रखना है और एक काम और करना है सातवें दिन, वो क्या करना है, बच्चे के सर का बाल मोड़ देना है, बच्चे को जो है बच्चे का सर का बाल पूरा निकाल देना है और उस बाल को हदीस की रोशनी में फिज़ा का लफ्ज है चांदी के बराबर उसको तौल करके उसकी जो कीमत होती है बाल के बाल की उसको जो है गरीबों में तकसीम कर देना है। मेरे भाइयों ये चीज़ें हैं और उसके बाद अगर ऐसा मौका मिले तो आप बच्चे का खतना भी करवा सकते हैं, लेकिन अगर वो बच्चा उस कंडीशन में नहीं है तो आप खतना फिर कभी भी जो है आप जो है करवा सकते हैं, जब बच्चा अच्छी हालत में हो जाए तो खतना करवा दीजिए। मेरे भाइयों ये तमाम काम जो है हमें सातवें दिन कर लेना है, सातवें दिन करना ये सुन्नत रसूल है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सातवें दिन करने का हुक्म दिया है। और इसी तरीके से मेरे भाइयों एक चीज़ और याद रखिए, हमारे समाज और माशरे में एक चीज़ और पाई जाती है, अगर हमारे यहाँ लड़की पैदा हो गई तब तो हम लोग बहुत नाखुश हो जाते हैं। अगर बच्चा पैदा हुआ हॉस्पिटल में और ये खबर मिली कि जनाब आपको लड़की पैदा हुई है तो जनाब का चेहरा उतर जाता है, मायूसी छा जाती है, जनाब जहाँ पर पैसा लेकर निकले थे कि चलो हम डॉक्टर को नर्स को काम करने वालियों को हम दे देंगे मिठाई तकसीम करेंगे, लेकिन जब खबर मिलती है कि लड़की पैदा हुई है तो जनाब का चेहरा उतर जाता है, पैसे जेब के जेब में चले रह जाते हैं, मिठाइयाँ बर्बाद हो जाती हैं। मेरे भाइयों आप नाखुश क्यों होते हो, लड़की तो रहमत हुआ करती है, लड़की तो माँ बाप के घर की जीनत हुआ करती है। और सुन लो मेरे भाइयों, माँ जो जिस घर में लड़की पैदा होती है उस घर की शान कितनी बड़ी शान है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन आला जारियतैनि हत्ता तबलुगा जा यौमल क़ियामति, जिस घर के अंदर जिस बाप ने दो बच्चियों की परवरिश अच्छे अंदाज में कर ली, उसको पढ़ाया लिखाया जवान किया शादी ब्याह कर दिया हत्ता तबलुगा जा यौमल क़ियामति अना व हुवा कहातैनि व ज़म्म असाबियाहु, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि कल क़ियामत के मैदान में वो लड़की का वो लड़की की परवरिश करने वाला बाप वो बाप और मैं जिस तरीके से ये दोनों उंगली एक दूसरे से मिली हुई है ऐसे ही हम दोनों एक साथ खड़े होंगे। अल्लाहु अकबर। मेरे भाइयों जिसको नबी के साथ खड़े होने का मौका मिल जाए, नबी के साथ खड़े होने का शर्फ मिल जाए, उसका मकाम क्या पूछना है, उसकी इज्जत का क्या पूछना है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नबी की लड़की की पैदाइश पर आप गम मत मनाओ बल्कि आप खुश हो जाओ, इसलिए कि लड़की घर की जीनत हुआ करती है, घर की बरकत
हुआ करती है। मेरे भाइयों, इसी तरीके से हम और आप ये देखें कि जब बच्चे पैदा होते हैं, हमने ये काम कर लिया, अब हमारे पास काम आता है बच्चों की तरबियत का। हम सबसे पहली तरबियत किस चीज़ की करें? जब हम देखते हैं कुरान हदीस के अंदर, तो हमें कुरान हदीस ये बताता है कि सबसे पहले बच्चे की तरबियत आप तौहीद की करें, सबसे पहले बच्चे का अकीदा दुरुस्त करें। अब आप बोलेंगे बच्चा 6 महीने का, साल भर का, उसको अकीदा कैसे बताएंगे? बताएंगे मेरे भाई कैसे बताएंगे? आप बच्चे को गोद में लिए हुए हैं, आप कोई गाना नहीं गाएंगे, आप कोई जो है कव्वाली नहीं पढ़ेंगे, बल्कि आप बच्चे के कान में पढ़ेंगे अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आप बच्चे के कान में पढ़ते रहिए। जब बच्चा 2 साल का होगा, आपकी उंगलियों को चलकर, आपकी उंगलियों को पकड़कर चलने वाला होगा, तब बच्चे से बोलेंगे मेरे बेटे कलमे तैयबा पढ़कर सुनाओ, तो बच्चा जो है अपनी जुबान में सुनाएगा, ला इलाहा इल्लल्लाह बोलेगा, भूल जाएगा, फिर बोलेगा। मेरे भाइयों, जब कान में अल्लाह की आवाज जाती है, तो बच्चा बड़ा होकर वही सीखता है जिस जो माँ बाप ने उसके कान में पढ़ा था। मेरे भाइयों, बचपन से बच्चे के अकीदे को मजबूत कीजिए। और जब बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो, 3 साल का हो, तो बच्चों के सामने ये बात रखिए, बेटा आपको कपड़ा देने वाला कौन है? बेटा आपको खाना खिलाने वाला कौन है? बच्चा तो बोलेगा कि मुझे खाना खिलाने वाली मेरी माँ है, मुझे कपड़ा देने वाले मेरे बाप हैं। आप समझा सकते हैं कि बेटा जब तक माँ को आपके अब्बू सामान लाके नहीं देंगे, आपके अब्बू को अल्लाह जब तक पैसा नहीं देगा, आपके अब्बू आपको सामान कहाँ से लाके देंगे? इस तरीके से बच्चों को तरबियत दीजिए, बच्चों को अकीदे को मजबूत कीजिए, तौहीद को मजबूत कीजिए। मेरे भाइयों, जब बच्चे को ऐसी तरबियत मिलेगी, जब वो बच्चा 7 साल का 10 साल का होगा, तो आपके सामने वो बेबांगे दुहल, जब अगर आपका रास्ता अलग होगा, तो आपको कहेगा नहीं अब्बू जान, ये रास्ता गलत हो रहा है, अल्लाह के नबी ने, हमारे नबी ने और हमारे रब ने हमें ये रास्ता बताया है। मेरे भाइयों, ये है तरबियत का पहला मरहला कि आप अकीदे का पाठ पढ़ाएंगे, अकीदे का दर्स देंगे, अकीदे का सबक देंगे, और ये बताने की कोशिश करेंगे इस्लाम के इतने अरकान हैं, ईमान के इतने अरकान हैं, हमारे नबी का नाम ये है, हमारे नबी के वालिद का नाम ये है, हमारे नबी मक्का में पैदा हुए। हमने कितने लोगों से पूछा, नौजवानों से पूछा कि जरा ये बताओ हमारे नबी अलैहिस्सलाम कहाँ पैदा हो रहे हैं, आपकी वफात कहाँ हो रही है? बच्चा बता लेता है, लेकिन बड़े नौजवान नहीं बता पाते हैं। ये सबसे बड़ी कमी क्यों है? इसलिए कि माँ बाप ने तरबियत अपने गोद से नहीं की है, बल्कि आज बच्चा अपने नबी के बारे में सही मालूमात नहीं रख पा रहा है। मेरे भाइयों, तो मालूम क्या हुआ कि हमें सबसे पहले बच्चों की तरबियत अकीदे की करनी चाहिए। उसके बाद क्या करनी चाहिए, मैं आपको बताऊं, जब कुरान करीम पढ़ता हूं और कुरान करीम की उस आयत से जब मैं गुजरता हूं, तो अल्लाह की कसम है मैं सोचता हूं, अगर सब माँ बाप इस कुरान करीम की इस आयत को पढ़ लें, तर्जुमा पढ़ लें, जो लुकमान हकीम ने अपने बच्चों को नसीहत किया था और तरबियत का जो अंदाज पेश किया था, जो निराला अंदाज था, वो अंदाज अगर माँ बाप अपना ले, तो मेरे भाइयों, कभी भी बच्चा आपका बिगड़ेगा नहीं, आपका बच्चा कभी भी गलत लाइन पर नहीं जा सकता है। हजरत लुकमान हकीम ने अपने बच्चों को क्या नसीहत कर रहे हैं, सबसे पहले क्या कहा था, वह इज قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله, ऐ मेरे बेटे कभी भी शिर्क मत करना, इसलिए कि शिर्क जो है ये जुल्म अजीम है, बहुत बड़ा जुल्म है। पहले अकीदे की तरबियत की, उसके बाद क्या कहा? मेरे भाइयों, जरा सुनिए गौर से, आप माँ बाप हैं, बच्चों के ताल्लुक से फिक्रमंद बनिए, सिर्फ दुनियादारी के चक्कर में मत रहिए, दुनिया कमाने के चक्कर में मत रहिए, आपकी औलाद बिगड़ रही है, औलाद कहाँ जा रही है, कौन से ट्रैक पर जा रही है? मैं बार बार कहा हूँ, और उस जुमे को भी मैंने कहा था, समझिए, हालात पर गहरी निगाह रखिए, हालात आपको कहाँ लेकर जा रहे हैं, बच्चे के ईमान को मजबूत कीजिए। वरना याद रखिए, एक कोने में बैठकर खून के आंसू रोएंगे,
आपके आंसू को पोंछने वाला भी कोई ना होगा, वो दिन भी आ सकता है मेरे भाइयों। इसीलिए लुकमान हकीम की वो नसीहत को, जो नसीहत उन्होंने अपने बच्चों को किया था, वो नसीहत को याद कीजिए। क्या कहा था? या बुनैया इन्नहा इन तकुम मिसकाल हब्बतिन मिन खर्दल, ऐ मेरे बेटे, जब तुम कोई नेकी का काम करते हो या बुराई का कोई काम करते हो और वो नेकी बुराई एक राई के दाने के बराबर भी होती है, फतकुन फी सखरा, चाहे वो चट्टल में, वो बड़े पत्थर के नीचे हो या आसमान के ऊपर हो, जमीन के नीचे हो, याति बिहल्ला, अल्लाह उस मामूली नेकी को, मामूली बुराई को क़यामत के दिन ले आएगा, तुम्हारे सामने पेश कर देगा। इसलिए मेरे बच्चों, नेक काम में आगे बढ़ो, बुराई से बचो, जो तुम करते हो अल्लाह सब चीज को क़यामत के दिन लाकर तुम्हारे सामने पेश कर देगा। उसके बाद क्या कहा? या बुनैया अकीमिस्सला, ऐ मेरे बेटे, नमाज कायम करते रहना, नमाज पढ़ते रहना, नमाज कभी भी मत छोड़ना, वामुर बिल मारूफ, और अपने दोस्तों को नेकी का हुक्म देते रहना, अच्छी बात बताते रहना, वन्हा अनिल मुनकर, बुरी बातों से रोकते रहना, वस्बिर अला मा असाबक, और जब तुम अपने दोस्तों को अच्छी बात बताओगे, बुरी बातों से रोकेंगे, तो याद रखो परेशानी आएगी, तुम्हारा दोस्त तुम्हें बोलेगा, तुम्हें बुरा भला बोलेगा, तुम्हारा खानदान तुम्हारा बाइकॉट कर देगा। वस्बिर अला मा असाबक, तो ऐसी मुसीबतों पर सब्र करना, सुभान अल्लाह, ऐसी मुसीबतों पर सब्र करना, इन नज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, और मुसीबतों पर सब्र करना ये सब की बस की बात नहीं, ये बड़े हिम्मत वालों का काम होता है, ये कुरान कह रहा है, ये बड़े हिम्मत वालों का काम होता है। उसके बाद लुकमान हकीम ने कहा, वला तुसाइर खद्दक लिन्नास, ऐ मेरे बेटे, है कोई माँ बाप ऐसे बच्चों को नसीहत करने वाले? अरे मेरे बेटे, जब तुम ज़मीन पर चलना तो इतना कर मत चलना, गाल फुला कर मत चलना, अकड़ कर मत चलना, वला तमशी फिल अर्ज़ मराहा, ज़मीन पर अकड़ कर मत चलना, बल्कि चलना तो प्यार और मोहब्बत से चलना। क्यों? इसलिए कि इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फ़खूर, इसलिए कि घमंड करने वालों को अल्लाह पसंद नहीं करता। सुभान अल्लाह, क्या नसीहत है, क्या अंदाज है। आज माँ बाप है अपने बच्चों को नसीहत करने वाले। आज तो माँ बाप ये सिखाते, बेटा मार खा के नहीं आना, एक दो झापड़ मार के आना, बाद में मैं देख लूंगा। अल्लाहु अकबर। और हमारे नबी की तालीम क्या थी, सहाबे किराम को क्या तालीम दे रहे हैं, ताइफ के मैदान में है, ताइफ के सफर में है, औबाशों ने मारा, जिब्राइल अमीन आए, ताकत पूरा आपके हाथ में है, पावर आपके पास है, अगर कह दे जिब्राइल पीस तो इनको पहाड़ों के बीच में रख करके तो पीसा जा सकता था, लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम रहमतुल्लिल आलमीन बनकर आए थे, आपने कहा जिब्राइल छोड़ दो, आपके आंख पे पैर से जारो कतार खून के फव्वारे छूट रहे हैं, और आपने माफ कर दिया और कहा कि ऐ जिब्राइल छोड़ दो, आने वाली नस्ल ईमान लाने वाली है, आने वाली नस्ल ईमान ला सकती है। मेरे भाइयों, आज माँ बाप बच्चों को नसीहत करते हैं मारने पर, मारने पर, एक दूसरे से झगड़ा करने पर, एक दूसरे को मार के आने पर, कभी माँ बाप ने नसीहत किया कि बच्चों अगर तुम्हें कोई गाली दे, आप दुआ दिया करो उसको, आप नबी के तरीके पर चलो, अपने नबी के सीरत को अपनाओ, और जब जमीन पर चलो तो अकड़ कर मत चलना, घमंड मत करना। और उसके बाद लुकमान हकीम ने कहा, आए मेरे बच्चे, जब तुम किसी से बात करना तो आराम से बात करना, प्यार से बात करना, चिल्ला के बात मत करना, इसलिए कि सबसे बुरी आवाज अल्लाह के नजदीक गधे की आवाज है, गधा तो चिल्ला कर बोलता है, ऐसे अगर इंसान चिल्ला कर बोलेगा तो उसकी भी आवाज गधे की तरह हो जाएगी, और ऐसी आवाज को अल्लाह कभी भी पसंद नहीं करता है। मेरे भाइयों सुनो, आज माशरे में चिल्लाने वाला सबसे बहादुर माना जाता है, और यह समझा जाता है कि सबसे आवाज बेहतरीन इसकी है, ये चिल्ला कर बोलता है, सामने वाला खामोश हो जाता है, तो सोचते हैं ये चिल्लाने वाला सबसे बड़ा और दबंग आदमी है, लेकिन याद रखो मुसलमान भाइयों, इस्लाम की नजर में खामोशी से रहने वाला, प्यार से बात करने वाला सबसे बेहतरीन इंसान है।
इस्लामी भाइयों, इसलिए बच्चों को नसीहत करो, बच्चों को तालीम दो कि मेरे बेटों कभी भी चिल्ला कर मत बोलना, कभी भी अकड़ कर मत चलना, प्यार और मोहब्बत के साथ जो है लोगों से पेश आना। इसी तरीके से बच्चों को तरबियत करनी है, बतानी है हलाल और हराम के बारे में, बताना है कि बेटा ये हलाल है ये हराम है। जैसे मिसाल के तौर पर हम अपने बच्चों को साथ में लेके जा रहे हैं बाज़ार, बाज़ार गए, कोई खाने वाला सामान जो है ठेले पर बेच रहा है, हमने भी एक उठा लिया, मेरा बेटा भी एक उठा लिया, अब आपने उठाया तो मैं भी उठा लूँ। मेरे भाइयों याद रखिए, बगैर पूछे जिसका सामान है उससे लेकर खाना ये हराम है। क्या है ये? चाहे वो आपका भाई क्यों ना हो, आपको पूछ कर लेना है, आपको अपने बच्चों को बताना है कि बेटा आपने जो सामान उठाया है बगैर पूछे, ये सामान हमारे लिए जायज़ नहीं है, इसको रखो और पूछ कर लो, अगर वो देते हैं तो ये हलाल होगा। मेरे भाइयों ज़रा गौर कीजिए, हमारे नबी ने अपने नवासों की तरबियत कैसे की है। एक मरतबा क्या हुआ, आपके नवासे हजरत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, एक मरतबा आपके घर में सदके का कुछ खजूर रखा हुआ था, हसन बिन अली छोटे थे, आए और उस सदके के सामान में से हाथ डाला और निकाल कर खाने लगे, आपने देखा, कहा, आपने फारसी जुबान में कहा, काखी काखी, थूक दे इसको, निकाल दो, फेंक दो। क्यों? क्या तुम नहीं जानते हो ख़ानदाने रसूल पर और आले रसूल पर सदके का सामान हराम है, तुमने खाया क्यों? मेरे भाइयों मालूम क्या हुआ, बच्चों को बचपन से उसको बताना होगा कि बेटा ये हराम है ये हलाल है। आज माँ बाप क्या बोलते हैं, अभी तो 3 साल का है ना, अभी तो 4 साल का हुआ है, बाद में समझ जाएगा। अंडा चोरी चोरी करते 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 एक दिन आएगा कि बैल और भैंस भी चोरी करने लगेगा। किसने सिखाया? आपने सिखाया। अंडा ला रहा था, माँ खुश हो रही थी कि चलो बेटा अंडा चोरी करके ला रहा है, एक दिन आता है कि वो जो है क्या नाम है बैंक को लूट लेता है और माँ बाप को साथ में लेकर जेल में चला जाता है। किसने सिखाया, तरबियत किसने किया? आपने तरबियत किया है। बच्चों को हलाल और हराम की तमीज़ बताइए। इसी तरीके से बच्चों के अंदर झूठ, झूठी बात की जो बहुत बड़ी चीज़ है, झूठी बात, झूठ बोलना, इससे भी बच्चों को बचाइए, सच बोलने का आदि बनाइए। लेकिन आजकल क्या होता है, माँ बाप तो बच्चों को झूठ बोलना सिखाते हैं। कैसे सिखाते हैं मालूम है? एक बहुत बड़ा ताजिर था, उसने किसी से कर्ज़ लिया कि भाई एक हफ्ते में हम आपको लौटा देंगे। अब वो हफ्ता, वो 7 दिन पूरा हो गया, वो कर्ज जिसका लिया था वो आ गया लेने के लिए, और वो ताजिर आदमी घर में है और वो हिसाब व किताब कर रहा अपने दुकान का, उसका छोटा बच्चा बाप के पास खड़ा होकर के उसकी तमाम चीज़ों को देख रहा है। वो आदमी आता है लेने वाला, दस्तक देता है, आवाज़ देता है, ताजिर समझ जाता है ये पैसा लेने के लिए आया है, वही आदमी है। या अपने बेटे को बोलता है कि बेटा जाओ अंकल से बोल दो कि अब्बू घर पे नहीं है। क्या कहा? अंकल से बोल दो कि अब्बू घर पे नहीं है। मेरे भाइयों ज़रा सोचिए, क्या सिखा रहा बाप? झूठ जाके बोल बेटा। अब वो बच्चा छोटा सा बच्चा था, वो गया दरवाज़ा खोला और उसने कहा अंकल अंकल, अब्बू ने कहा है कि अब्बू घर पे नहीं है, अब्बू ने कहा है कि अब्बू घर पे नहीं है। बच्चे की जुबान और बच्चे का ज़हन साफ था, उसने सच बोला कि अब्बू ने कहा है कि अब्बू घर पे नहीं है। आज झूठ बोलना माँ बाप सिखाते हैं। बैठे बैठे यहाँ रहते हैं नांदूरा में, फोन आता है व्यापारी का, बच्चा सामने मौजूद है, बोलते हम तो आकोला में हैं। बेटा बोलता कैसा बाप है, बैठा नांदूरा में है और बोलता आकोला में है। तो जब बेटा जब बड़ा होता है, मोबाइल उसके पास आता है, वो भी बोलता कि मैं नांदूरा में नहीं, मैं आकोला में हूँ। मेरे भाइयों बाप फोन करता कि बेटा कहाँ है, बेटा गलत रास्ते पर रहता है, बेटा बोलता कि अब्बू जान मैं फला जगह पर हूँ, शादी में हूँ, जबकि वो शादी में नहीं बल्कि वो जुआ खेलता रहता है। क्योंकि बाप से सीखा है झूठ कैसे बोलना है, बाप ने सिखाया झूठ बोलना। आज माँ बाप बच्चों को बिगाड़ते हैं। कैसे बिगाड़ते हैं? बच्चा छोटा है, बेटा सिगरेट लेकर आ। अब बच्चा सिगरेट लेकर आया,
बाप बच्चे के सामने जलाता है सिगरेट, धुआं निकालता है नाक से मुंह से, बेटा देखता है कि अब्बू नाक से धुआं निकाल रहे हैं, मुंह से धुआं निकाल रहे हैं। बाप ने सिगरेट को आधा चूस जो है फूंक करके फेंक दिया, बेटा उठाता है चुपके से बाहर जाता है कोने में, वो भी बोलता है कि देखता है कि अब्बू ने धुआं कैसे निकाला, मैं भी निकाल कर देखता हूँ। वो भी निकालने की कोशिश करता है, धीरे धीरे वो भी सिगरेट पीना शुरू कर देता है। सिखाया किसने? आपने सिखाया। मेरे भाइयों, आप तंबाकू खाते हो, गुटखा खाते हो, गुटखा का जो है पुड़िया खोलते हो, वहीं पर मिलाते हो, बच्चा देखता है, बच्चा एक दिन आता है वो भी पुड़िया लाता है, बाप के सामने खोलता है, वो भी मिलाता है, वो भी खाता है। सिखाया किसने है? आपने सिखाया है। बेटा हराम ऐसे खाया जाता है, बेटा हराम इस तरीके से खाया करो। मेरे भाइयों, जब बच्चे को हराम खाना सिखाओगे आप, तो कहोगे मेरा बच्चा नेक बने। कैसे नेक बनेगा मेरे भाइयों? जरा बच्चों को नेक बनाना है तो बच्चों अपने आप को नेक बनाना होगा, अपने आप को हलाल और हराम के अंदर फर्क पैदा करना होगा, तब जाकर के आपका बच्चा नेक बनेगा। मेरे भाइयों, एक वाकया मैं आपको सुनाना चाहूंगा कि एक माँ अपने बच्चों को दीनी तालीम कैसे सिखाती है, एक माँ अपने बच्चों को नेक कैसे बनाती है। मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, बच्चों को नेक बनाइए। आज दुनियावी तालीम के लिए माँ बाप बहुत सारी कहाँ कहाँ भेज देते हैं, बच्चों को दुनियावी तालीम सिखाते हैं। अभी रिजल्ट आया 12वीं का, कोई बच्चा कुछ नंबर लाया, कोई ज्यादा नंबर लाया, जब ज्यादा नंबर जो लाया तो उसके माँ बाप बहुत खुश हैं, माशाल्लाह मैं उसका रिजल्ट दिखा रहे हैं, मेरे बच्चे का रिजल्ट इतना आया। मेरे भाइयों, मैं आपसे सवाल करना चाहूँगा, क्या ये रिजल्ट आपके बच्चे का, बच्ची का आखिरत का भी ऐसा ही होगा? ऐसा ही होगा? क्या आपकी बच्ची नमाज पढ़ती है? क्या आपका बच्चा दीनदार है? आपको दुनियावी रिजल्ट पर इतना घमंड है, आपको इतना इतना खुश हो रहे हैं, क्या आप अपने बच्चे के फिक्र, अपने बच्चे के ताल्लुक से आखिरत के बारे में इतना फिक्र है कि हमारे बच्चे का आखिरत का रिजल्ट भी इतना अच्छा होगा? मेरे भाइयों, ये दुनियावी रिजल्ट तो यहीं पर बोसीदा हो जाएंगे, कब्र के अंदर सड़ गल जाएंगे, लेकिन जो रिजल्ट कभी ख़राब नहीं होगा, उस रिजल्ट के बारे में कभी फिक्र तो कर लिया कर। मेरे भाइयों, एक जो है ताबईन है, एक ताबई है फर्रुख नामी, मदीना के अंदर रहते हैं, उन्होंने अपने बच्चों की तरबियत कैसे की है ज़रा सुनिए मेरे भाइयों। फर्रुख नामी वो ताबई हैं, अपना एक छोटा सा घर मदीना में बनाया, और उसके बाद एक दिन मैदान जंग में जाने की बारी आई तो उन्हें माले गनीमत 30,000 अशरफी 30,000 दिनार मिला था। वो आए घर और कहा कि मेरी बीवी, मुझे मैदान जंग में जाना है, तैयारी कराओ, तैयारी करो, सामान मेरा बांध दो, मुझे जाना है। और बीवी हामला थी, एक 9-8 महीने का बच्चा पेट में है। बीवी क्या बोलती है? अरे मेरे शौहर नामदार, आप जा रहे हैं, मदीना में कोई रिश्तेदार आपका नहीं है, मेरे पेट में बच्चा पल रहा है, अगर ये पैदा होगा, मुझे और बच्चे को आप किसके हवाले छोड़ कर जा रहे हैं? उस अल्लाह के नेक बंदे ने कहा, मैं आपको और आपके बच्चों को अल्लाह के हवाले छोड़ कर जा रहा हूँ। लिहाजा तैयारी होती है, निकल जाते हैं, 30,000 दीनार, 30,000 दीनार, एक दीनार की कीमत आज 220 रुपये इंडियन है, एक दीनार की कीमत, 30,000 दीनार की कीमत क्या होगी मेरे भाइयों? वो आदमी अपनी बीवी को देखकर जाते हैं और कहते हैं कि अपने बच्चे पर या अपनी ज़रूरियात पर खर्च करना, संभाल कर रखना, ये अमानत है। मेरे भाइयों, वो चले जाते हैं, लड़ते हैं, मैदान जंग में लड़ते हैं, 30 साल के बाद आते हैं, एक दो साल नहीं, 30 साल के बाद आते हैं, और एक महीने के बाद इनके घर में एक रबिया नाम का बच्चा पैदा होता है, जिसका नाम रबिया होता है। माँ ने बच्चे को पढ़ाया लिखाया और बड़े बड़े उलमा की सोबत में रखा, और मदीना के अंदर जो बड़े बड़े उलमा थे उनके पास पढ़ाया, पैसा खर्च किया। एक दिन आता है कि बच्चा एक बहुत बड़ा आलिम बन जाता है, मदीना के मस्जिद नबवी में दर्स देने वाला बन जाता है, दर्स देने वाला बन जाता है। जब 30 साल के बाद बाप पहुँचता है भूले भटकते, उसको इनको यह एहसास होता है कि मेरा बच्चा कैसा होगा, मेरी बीवी जिंदा है कि नहीं, मेरा घर है कि नहीं। वो ढूंढते ढूंढते
अपने घर को पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद बीवी से बात करते करते पूछते हैं, अरे मेरी बीवी जरा बताओ 30,000 दीनार कहाँ है जो मैं आपको देकर गया था। बीवी बोलती है, आप घबराइए नहीं, आपकी अमानत रखी हुई है, आप जैसा देकर गए थे वैसे ही रखी हुई है, 1-2 दिन का टाइम मुझको दीजिए। लिहाजा सुबह होती है, तहज्जुद का वक्त होता है, ये रबिया के वालिद जो है उठते हैं और मस्जिद नबी में पहुंच जाते हैं। जाकर देखते हैं तो वहां पर जो है एक नौजवान बच्चा जो तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा है, ज़ारो क़तार रो रहा है, फजर की नमाज होती है, नमाज के बाद दर्द का हल्का लगता है, वो बच्चा नौजवान है और उसके हल्के में बड़े बड़े लोग जो उम्र दराज लोग बैठे हुए हैं, सब लोग उस बच्चे की तारीफ कर रहे हैं, सब बोलते हैं कितने अच्छे आलिम हैं, कितना अच्छा दर्स दे रहे हैं, कितनी अच्छी बातें बता रहे हैं, कितना अच्छा अखलाक है। और रबिया के वालिद दूर बैठे हुए हैं, अपने बेटे को नहीं देख पा रहे हैं, उन्हें ये नहीं मालूम है दर्स देने वाला मेरा बेटा है, ये आलिम मेरा बेटा है। लिहाजा जब वो उठ कर देखते हैं तो एक नौजवान दर्स दे रहा है, उनके बाजू में एक उम्र दराज आदमी बैठा हुआ है, उससे पूछते हैं, ज़रा ये बताओ इस तारीफ करने वाले बच्चे का नाम क्या है जिसकी तारीफ की जा रही है, इस आलिम का नाम क्या है जिसकी इतनी तारीफ हो रही है, मदीना में चर्चे हैं, अच्छा दर्स दे रहा है, अच्छा आलिम है। तो उसे कहा जाता है, इस नौजवान का, इस आलिम का नाम रबिया है, इस आलिम का नाम क्या है, रबिया है। तो उसके वालिद ने पूछा, ज़रा ये बताओ कि इसका ख़ानदान क्या है, इसके वालिद का नाम क्या है। तो लोगों ने कहा, इसके वालिद एक बहुत बड़े मुजाहिद थे जो मैदान जंग में गए थे, उनका नाम फर्रुख था, रबिया बिन फर्रुख। ये परेशान हो जाते हैं, क्या यही मेरा बेटा है। लिहाजा वहीं से आंसू गिरने लगते हैं और भागे भागे घर आते हैं, बीवी से पूछते हैं, अरे मेरी बीवी जरा बताओ वो दर्स देने वाला लड़का कौन था, वो आलिम कौन है जो दर्स दे रहा है जिसका नाम रबिया है। बीवी बोलती है, यही तो वो अमानत है जो अमानत आप 30,000 दीनार की शक्ल में देकर गए थे, या आपका लख्त जिगर है, या आपका बेटा है जिसके मदीने में चर्चे हैं, आलिम है, बामल है, दीनदार है। मेरे भाइयों, बीवी ने कहा, आप बताइए मेरे शौहर नामदार, 30,000 दीनार बेहतर है या आपका बच्चा जो नेक बना है ये बेहतर है, आप किस चीज़ का सौदा करोगे, आप कौन सी चीज़ लोगे। आपके पास 2 हाथ है, एक हाथ में 30,000 दीनार है और एक हाथ में आपका प्यारा बेटा, दीनदार बेटा जो आलिम है, बामल है, वो आपके हाथ में है। उन्होंने कहा, नहीं मेरा 30,000 दीनार नहीं बल्कि ऐसे कितने हजारों दीनार लग जाएं, लेकिन आज मेरा बेटा जो नेक बना है, दीनदार बना है, ये मेरे लिए खुशी की बात है, ये मेरे लिए बेहतरीन सौदा है। मेरे भाइयों, आज अपने बच्चों को नेक बनाइए, दीनदार बनाइए। अगर बच्चों को नेक नहीं बनाएंगे तो याद रखिए, एक दिन वो आने वाला है जिस दिन आप खून के आंसू रोएंगे और आंसू पोंछने वाला भी कोई नहीं होगा। इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करें कि रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को अपने बच्चों की सही तरबियत करने की तौफीक अता फरमा, अपने बच्चों को दीन से जोड़ने वाला बना दे, अपने बच्चों को कुरान और सुन्नत की तालीम दिलाने वाला बना दे, अपने बच्चों को हाफिज बनाने वाला बना दे, अपने बच्चों को आलिम बनाने वाला बना दे, अपने बच्चों को आखिरत की रिजल्ट के लिए तैयारी करने वाला बना दे। रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों के गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे और हम तमाम लोगों को दुनिया के अंदर भी और आखिरत के अंदर भी कामयाब व कामरान कर दे। रब्बुल आलमीन हमारे जो भाई दुनिया से गुजर चुके हैं उनके कब्र को नूर से मुनव्वर कर दे और जन्नतुल फिरदौस में उसे आला मकाम नसीब फरमा दे। आमीन या रब्बल आलमीन।